पहले हम लोगों ने इस फादर के ओनर से जो है वो पूछा था कि वो क्या खिलाते हो, क्या पिलाते हो। थोड़ी देर पहले जो है वो इसके बारे में तफसीलात ली थी कि ये क्या खाता है, क्या पीता है। तो अभी थोड़ी देर पहले जो है वो एक व्यापारी जो है वो खरीदार यहाँ पे आए और उन्होंने उसकी दाम लगाए और इसको खरीद लिया। ये अभी तक का सबसे महंगा तरीन जानवर जो है वो खरीदा गया है, जो कि 1,10,00,000 रुपए का जो है इन साहब ने खरीदा है। उन साहब से जानते हैं कि वो कितना जो है वो महंगा जानवर 2,05,00,000 ये बहुत ज़्यादा ही हो रहा है। और हिम्मत है, अल्लाह ताला इनको हौसला बुलंद रखे। और हमारी तरफ से हारी भाई को बहुत बहुत मुबारक हो। सुबह वाला कैमरा काम की तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो इनको। अल्लाह ताला इनकी कुर्बानी कबूल करे। 1,10,00,000 का इनको बचा करे। जी, इनको बहुत बहुत मुबारक हो। पहले हम लोगों ने इस फादर के ओनर से जो है वो पूछा था कि वो क्या खिलाते हो, क्या पिलाते हो। थोड़ी देर पहले जो है वो इसके बारे में तफसीलात दी थी कि ये क्या खाता है, क्या पीता है। तो अभी थोड़ी देर पहले जो है वो एक व्यापारी जो है वो खरीदार यहाँ पे आए और उन्होंने उसकी दाम लगाए और इसको खरीद लिया। ये अभी तक का सबसे महंगा तरीन जानवर जो है वो खरीदा गया है, जो कि 1,10,00,000 रुपए का जो है इन साहब ने खरीदा है। उन साहब से जानते हैं कि वो कितना जो है वो महंगा जानवर है। 2,05,00,000 ये बहुत ज़्यादा ही हो रहा है। और हिम्मत है, अल्लाह ताला इनको हौसला बुलंद रखे। और हमारी तरफ से हारी भाई को बहुत बहुत मुबारक हो। सुबह वाला कैमरा काम की तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो इनको। अल्लाह ताला इनकी कुर्बानी कबूल करे। 1,10,00,000 का इनको बचा करे। जी, इनको बहुत बहुत मुबारक हो। पहले हम लोगों ने इस फादर के ओनर से जो है वो पूछा था कि वो क्या खिलाते हो, क्या पिलाते हो। थोड़ी देर पहले जो है वो इसके बारे में तफसीलात दी थी कि ये क्या खाता है, क्या पीता है। तो अभी थोड़ी देर पहले जो है वो एक व्यापारी जो है वो खरीदार यहाँ पे आए और उन्होंने उसकी दाम लगाए और इसको खरीद लिया। ये अभी तक का सबसे महंगा तरीन जानवर जो है वो खरीदा गया है, जो कि 1,10,00,000 रुपए का जो है इन साहब ने खरीदा है। उन साहब से जानते हैं कि वो कितना जो है वो महंगा जानवर है। 2,05,00,000 ये बहुत ज़्यादा ही हो रहा है। और हिम्मत है, अल्लाह ताला इनको हौसला बुलंद रखे। और हमारी तरफ से हारी भाई को बहुत बहुत मुबारक हो। सुबह वाला कैमरा काम की तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो इनको। अल्लाह ताला इनकी कुर्बानी कबूल करे। 1,10,00,000 का इनको बचा करे। जी, इनको बहुत बहुत मुबारक हो। पहले हम लोगों ने इस फादर के ओनर से जो है वो पूछा था कि वो क्या खिलाते हो, क्या